અલગ જ મહિમા છે ત્યારે જે ધાર્મિક સનાતની ધર્મમાં જે બતાવવામાં આવ્યું છે એ પ્રમાણે અહીંયા વિધિ કરવામાં આવી છે અને સાથે સાથે જ ગાયોને પાણી પીવા માટે એક નાનકડો હોજ અહીંયા બનાવવા માટેનું પૂજન અહીંયા કરવાનું ભૂમિ પૂજન કરવામાં આવ્યું છે હું આજના દિવસે આપના મારફત ડભોઈ નગર ડભોઈ તાલુકા વડોદરા જિલ્લાના તમામને મકર સંક્રાંતિની શુભેચ્છા પાઠવું છું आज उत्तराण से कहीं कहीं इसको खिचड़ी खिचड़वारी भी बोलते हैं खिचड़वारी का मतलब ऐसा होता है कि आज दान पुण्य किया जाता है उसमें सीधा किसान देते हैं लोग कच्चा भोजन देने मतलब दाल देते हैं चावल देते हैं किसान देते हैं घी देते हैं सब कुछ मतलब खाने के लिए देते हैं ब्राह्मणों को दान दिया सब सबसे महत्व तो यही है कि इस जो खिचड़वारी बोला जाता है दूसरे भाषा में वो इसको मतलब दान देता है और जो उत्तराण है ये उत्तरायण का मतलब ये होता है कि आज ये ऋषियों ने ये, ये इसका शोध किया है पतंग का जो ऋषियों ने तपस्या करते हुए पक्षियों को उड़ते देखा है तो उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई चीज बनाया जाए जो आकाश में उड़े और उससे लोगों को आनंद मिले और आज का दिवस पहला प्रश्न यह है कि सूर्य का सबसे बड़ा आराधना आज होनी चाहिए सूर्य देव से मतलब हर तरह की एनर्जी मिलती है रोग का नष्ट होता है और आदमी स्वस्थ रहते इसलिए ये पतंग चखाया जाता है कुछ लोग मतलब घंटा दो घंटा सोच के प्रकाश में रहेंगे तो उनको मतलब ये एनर्जी मिलेगी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और ये गाना बजाने के साथ पतंग चखाया जाता है इसका उत्सव तो बहुत सदियों से ऋषियों ने शोध करके इसको बनाया है अभी हम पतंग पिल्लू बांटते समय मैंने ऐसा बोला है कि इसमें ज्ञान विज्ञान दोनों भेगा है ज्ञान तो यह है कि जो कि रील तैयार करता है लेकिन विज्ञान का एक अंश उसमें है जो उसमें कलर चढ़ाता है तो ये दोनों के सहमति से ये ये पर्व मनाया जाता है इसमें ब्राह्मणों को दान दो गौ को दान दो खिलाओ इसमें जितना हो सका सोना चांदी रुपया दो रुपया चार रुपया दस रुपया उसमें दान देना चाहिए ये उत्तरायण का मतलब यही है कि सब पनौती चली गई है शुरुआत होता है साल का सबसे पहले यही त्यौहार पड़ता है इसलिए उसको उत्सव के साथ मनाया जाता है लोग आज के दिवस पूरे देश में ये तो विदेश में भी ऐसा मनाते हैं ये यहाँ का ही रूल नहीं है अभी तो इस, इस प्रपंच को तो विदेशों में भी लोग चालू कर दिया हैं वहाँ भी पतंग उड़ाते हैं ये पतंग का उत्सव तो बड़ा महत्व का उत्सव है दान का भी बहुत पर्व है इसमें हर जगह तीर्थों में स्नान होता है दान करते हैं लोग चार बजे पाँच बजे उठ करके लोग गंगा स्नान करते हैं यमुना स्नान करते हैं नर्मदा स्नान करते हैं उत्तराण का मतलब यही जितना श्रद्धा हुआ, हुआ जितनी शक्ति हुआ उतना इसमें दान करके एक दूसरे का उपकार करो इसी के लिए इसको उतराण बोलते हैं अपनी पनौती उतार के और दूसरे को खुश कर दो